स्वाद भरे नमस्कार के साथ स्वागत करती हूँ वामीनु वा किचन में हरा वाला नीबू के खटे वाला पानी पूरी का पानी तो हम पूरे साल पीते हैं लेकिन आज मैं बना रही हूँ कच्चे आम से खटा मीटा तीखा पानी पूरी का पानी कच्ची आम का पानी बनाने के लिए एक मिक्सर ग्रैंडर में एक कप फ्रेश पुधिने की पतियां आड़ करेंगे पुधिने को अच्सी तरह से धो के और इसके डंडल निकाल के फिर इसे यूस गरेंगे नेक्स आड़ करेंगे एक कप धनिया धनिय को अच्छी तरह से धोके डंडल के साथ ही यूज़ करेंगे तीखे पन के लिए आड़ करेंगे चार से पांच हरी मिर्ची इतनी हरी मिर्ची डालने से पानी बहुत दिखा बनता है अगर पानी बड़ी उमर वाले और बच्चे भी पीने वाले हैं तो मिर्ची दोई आड़ कीजिए क्योंकि मेरे घर में बड़े और बच्चों को पानी बहुत दिखा लगा था घट्टे पन के लिए आड़ करेंगे एक कप रफली चॉप कच्चा आम कच्चा आम जितना घटा होगा पानी उत्ता ही टेस्टी बनेगा नेक्स तीन टेबल स्पून चीनी और आदा कप पानी आड़ करके स्मूध पेस्टे याड़ कर लेंगे एक दीब बोल या फिर पतिला लेंगे उस पे चलनी रखेंगे चलनी में पेस्ट को आड़ करेंगे और पेस्ट को चान लेंगे 2 लिटर ठंडा ठंडा पानी use करेंगे थोड़ा पानी मिकसर ग्रैंडर में आड़ कर देंगे ताकि जो paste लगी है वो waste आजाए इसी तरीके से पुरा 2 लिटर पानी थोड़ा-थोड़ा करके पेस्ट के उपर एड करते हुए पेस्ट को छान लेंगे जिसे की पेस्ट का पूरा असर पानी में आ जाएगा मैंने पेस्ट को अच्छी तरह से छान लिया है अभी हम बागी के मसाले आड़ करेंगे आड़ कर देंगे 1 टेबल स्पून प्लस 1 टीजपून सफेद नमक, 1 टेबल स्पून काला नमक, 1 टीजपून काली मिर्च पाउडर, 1 टीजपून भुने हुए जीरे का पाउडर सब चीज़ों को कर्ची के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, टेस्ट चेक कर लेंगे, कुछ कम मैं तो अड़ कर देंगे, और अगर जादा है तो थोड़ा सा पानी अड़ कर लेंगे और फ्लिवर्स को बैलेंस कर लेंगे कच्ची आम का तीखा चटपटा पानी पूरी वाला पानी तेयार है, ठंड़ा ठंड़ा सर्फ करने के लिए एड़ करेंगे आइस क्यूब्स और क्रिस्पीनेस के लिए सर्फ करने के टाइम थोड़ी सी प्लेन बूंदी और क्विक स्टफिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं बरी कटे हुए प्यास और उबले हुए आलू कच्ची आम का मौसम चल रहा है और गर्मियों में नीबू भी महंगे होते हैं आप ये तीखा चटपटा पानी ट्राइए कीजिए रेसिपी पसंद आने पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मेरी वीडियो को लाइक और शियर करना मत भूलिएगा और एक कमेंट भी जरूर कीजिएगा थैंक यू सो मच